सो हेलो गाइस, दिस इज़ अखिल। वेलकम बैक टू माय चैनल गाइस। और आज हमने स्नीजिंग प्रैंक ट्राई किया है गाइस। देखो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कर देना। थैंक क्या इधर है? क्या छींक के क्या जा रहा है? छींक के मतलब अभी अरे मुंह पे छींक के जा रहा है तू पूरा। मुंह पे मास्क लगा पहले। मास्क लगा। अरे खुद बीमार होगा तो दूसरे का बीमार नहीं करेगा। इधर आ, इधर खड़े रह के बात कर। जा रहा है इधर आ। ऐसे भगा रहे हो आप जैसे यार। चल इधर निकल चल। निकल। मास्क लगा रहा नहीं, मार के भगाना भाई उसको। अरे भाई आप मास्क लगा बोल रहा हूँ। आप तो दूर ही रहो भाई। आप क्या कॉलर पकड़ रहे हो यार? मार रहा कैसे? अच्छा भाई सॉरी भाई। अच्छा भाई सॉरी। एक बात बता रहा भाई। सॉरी आप ज्यादा हाइपर हो रहे हो। क्या हुआ? मास्क आप ज्यादा हाइपर हो रहे हो। आप ज्यादा। अच्छा एक बात बता रहा हूँ। अच्छा एक बात बता रहा हूँ। हाँ ठीक है, दूर खड़ा हूँ। और दूर जा। मास्क भी लगा लिया बस। मास्क भी लगा लिया। मैं एक मजाक कर रहा था आपके साथ यार। क्या मजाक कर रहा था? तू बीमार पड़ रहा है, दूसरे को बीमार कर अरे नहीं, वो पानी है भाई। हाथ दूर खड़े रहे। वो पानी है जो है, देखो ये पानी है। हाँ पानी है ना भाई पानी है। बता क्या हुआ? बता। पानी है भाई, देख लो सच्ची में पानी है। मजाक कर रहा था। कैमरा लगा। तो अरे कैमरा लगा तो देख। हाँ ठीक है। अच्छा हाय कर दो। निकल। अरे भाई सॉरी आप ज्यादा ही हाइपर हो रहे हो यार। आप मुंह पे आके छींक रहे यार बाहर। गलत बात है कि नहीं यार? और पानी था इसमें यार। आपने खोटा मेरे को दे दिया यार। अरे भाई पानी है, ले बस। क्या आप ऐसा कर रहे हैं यार? मैं अपने मुंह पे मार लेता बस। ठीक है, वीडियो डाल सकता है यूट्यूब पे।